राम राम दोस्तों, ये बरेजा डीजल मेरे पास आई थी। इसके अंदर इंजेक्टर लीक हो रहे थे, चक चक आवाज़ कर रहे थे 3 नंबर और 4 नंबर। तो मैंने 3 और 4 दोनों रिमूव किए। रिमूव करने के बाद मैंने अच्छे से क्लीन किया, इंजेक्टर को क्लीन किया, अंदर हेड की तरफ से क्लीन किया, इसके वाइसर बाहर रिमूव किए और मैंने बाद में वापस फिटिंग किए, वाइसर न्यू लगाए और पाइपें सारी फिटिंग की। फिटिंग करने के बाद इनके इंजेक्टर की कपड़ा लगाए। कपड़ा लगाने के बाद मैं गाड़ी एयर निकाली मैं गाड़ी मैंने स्टार्ट की। स्टार्ट करने के बाद गाड़ी मेरी बिल्कुल स्मूथ स्टार्ट है और कोई आवाज़ नहीं है। और ऐसा काम करवाने के लिए एक बार चौधरी डीजल वर्कशॉप शावर के जरिए पे